गाड़ी आई है बोलेरो पावर प्लस। इस गाड़ी में प्रॉब्लम आया है, इसका मीटर में DPF एरर का सिग्नल आ गया है और गाड़ी नो स्टार्ट 410 किलोमीटर दिखा रहा है। चेक लाइट जला हुआ है। हमें स्कैन करने पे पता चला कि यहाँ पे 3 फॉल्ट कोड हमारा आया है। SCR लेवल 2 एक्टिवेट 800 किलोमीटर ये दे दिया है। ये रीज़न हमेशा 3 या 4 वजह से होता है। इसमें DPF टैंक में जो मोटर लगा रहता है वो फॉल्ट हो जाता है, या फिर मोटर में जो वायरिंग रहता है वो फॉल्ट हो जाता है, या फिर एक बोनट में ये जो कैटलिक कन्वर्टर रहता है, कैटलिक कन्वर्टर के ऊपर में एक डोजिंग बल्ब लगा हुआ रहता है, इसको डोजिंग बल्ब बोलते हैं। ये फॉल्ट हो जाने पे भी वो फॉल्ट कोड आता है और मीटर में किलोमीटर दे देता है। तो इस गाड़ी को हम चेक किए, चेक करने के बाद हमको फॉल्ट कोड हमारा यहाँ पे इसका फॉल्ट कोड हमको इसका वायरिंग में मिला। इसका जो वायर था मोटर वायर, ये हमारा मोटर है टंकी का, मोटर वायर जो था ये घिस के कट गया था। तो मैंने अब इसको यहाँ पे रिपेयरिंग कर दिया है। रिपेयरिंग करके इसको हम चेक करेंगे। ये देख पा रहे हैं हमारा ये वायर कट गया था, इसको हम रिपेयरिंग किए। ये हमारा मोटर है पूरा। उसके बाद हम कनेक्शन करके इसको हम चेक करते हैं। वायरिंग हम बढ़िया से इसको रिपेयरिंग करके इसका कनेक्शन करके सब ओके कर दिए हैं। अब एक बार इसको स्कैन करके देखेंगे क्या फॉल्ट कोड आ रहा है। इसको यहाँ पे स्कैन करके देखेंगे क्या फॉल्ट कोड हमारा आ रहा है। देख पा रहे हैं यहाँ पे जो हमारा फॉल्ट कोड करंट में पहले आ रहा था वो अभी हिल्ड में आ गया है, मतलब मेरा काम सक्सेस हो गया है। इसको एक बार फॉल्ट कोड क्लियर करेंगे। ये हमारा फॉल्ट कोड क्लियर हो गया। एक बार फिर चेक करेंगे क्या फॉल्ट कोड आ रहा है। अब हमारा कोई फॉल्ट कोड नहीं आ रहा है, नो DTC फाउंड। ओके करेंगे। यहाँ पे देख पा रहे हैं हमारा जो मीटर में सिग्नल मार रहा था DPF एरर नो स्टार्ट 410 किलोमीटर, ये अभी तक गया नहीं है। तो इसको हटाने के लिए हमको स्कैनर से ही एक बार गाड़ी को रजिस्ट्रेशन मारना पड़ेगा। रजिस्ट्रेशन मारने के लिए स्पेशल फंक्शन में जाएंगे, DPF रजिस्ट्रेशन में जाएंगे, ओके करेंगे और गाड़ी को स्टार्ट करेंगे। गाड़ी हमारा स्टार्ट हो गया है, सेकंड हो गया है। एक बार फिर से स्कैन करके देख लेंगे क्या। टेक्निक्स में जाएंगे, BS6 में जाएंगे, सॉरी बोलेरो पावर प्लस में जाएंगे, BS6 में जाएंगे, सिस्टम सिलेक्शन, इंजन मैनेजमेंट, रीड DTC। ये हमारा फॉल्ट कोड 0 हो गया, नो DTC फाउंड दिखा रहा है यहाँ पे। और जो मीटर में लाइट आ रहा था किलोमीटर दे रहा था वो भी हट गया है। ये हमारा गाड़ी यहाँ पे सक्सेसफुल हो जाता है।